हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इम्यूनिटी बढ़ाने वाली, इम्यून को बूस्टअप करने वाली काढ़ा बनाकर दिखा रही हूँ। तो इसमें हमें क्या क्या चाहिए वो देखिए। ये 6-7 तुलसी के पत्ते और थोड़ी सी गुड़, 5 लौंग और 1 इंच के टुकड़े में अदरक। ये कच्ची हल्दी है, 1 इंच कच्ची हल्दी। इसकी जगह पे अगर कच्ची हल्दी आपको नहीं मिले तो इसकी जगह पे आप सूखी हल्दी पाउडर भी ले सकते हो, लेकिन हल्दी जो है शुद्ध होनी चाहिए। जो हल्दी लेकर, मार्केट वाली पाउडर मत लेना, जो हल्दी लेकर और पाउडर किया हो अपने खुद से या मार्केट से करवा लो, मिल से भी हो जाती है, वो चाहिए। 1/2 टीस्पून ये, लेकिन मैंने कच्ची हल्दी ले ली, मुझे मिली है तो ये मैंने 1 इंच ली हुई है। और 1 टीस्पून अजवाइन, 6-7 काली मिर्च। और इसे अब मैं काढ़ा बनाती हूँ। तो जो मैं काढ़ा बना रही हूँ ये 3 लोगों के लिए बनाने जा रही हूँ। तो देखिए, आपको जितने लोगों के लिए बनाने हैं, जैसे मैं इस कप में इतनी क्वांटिटी है, इसके हाफ, तो हाफ कप की क्वांटिटी मुझे लेनी है 3 लोगों के लिए। तो मैं जो हूँ इसे फुल 3 लोगों के लिए है ना, तो ये मैं 2.5 कप पानी डाल रही हूँ। 2.5 कप पानी डाल दिया इसमें। अब इसमें सारी सामग्री मैं एक एक करके डाल दूंगी। ये तुलसी के पत्ते और ये जो लौंग और काली मिर्च, लौंग और काली मिर्च को मैं हल्की हल्की कूट लूंगी। इसे हल्की हल्की कूट लें। दालचीनी आप छोटे छोटे टुकड़े तोड़ के भी डाल सकते हैं। दालचीनी जो मैंने थोड़ी सी ली थी, ये मैं बताना भूल गई थी कि ये मैं 2 इंच ली थी, पतली सी थी, 2 इंच दालचीनी ली थी। और आप इसे तोड़ के भी डाल सकते हैं। मैंने इसे भी कूट लिया है काली मिर्च के साथ। ये भी डाल दिया। और ये 5 लौंग, अदरक भी कूटूंगी, हल्दी भी। हल्दी को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, घिस कर भी डाल सकते हैं। मैंने इसे भी कूट लिया है। अदरक भी कूट लूंगी। अदरक भी डाल दिया और ये अजवाइन भी डाल दिया, 1 स्पून। और ये गुड़ भी डाल दिया। अब इसे मैं बॉईल होने दूंगी। अब इसे आप बॉईल होने दीजिए। बॉईल होने के बाद फिर थोड़ी देर कवर करूंगी। ये देखिए फ्रेंड, ये इसमें उबाला आ गई, ये खौलने लग गया, बॉईल हो रहा है अच्छे से। अब इसे मैं जब तक बॉईल करूंगी जब तक ये काढ़ा आधी रह जाए, थोड़ी पानी, आधी से थोड़े से कम पानी सूख जाए, जब तक मैं इसे बॉईल होने दूंगी ढककर। और इस काढ़े को मतलब किसी भी, जैसे सर्दी खांसी बुखार, किसी में भी पिलाइए, बहुत अच्छा होता है। लेकिन इसकी सबसे मेन बात यह है कि अभी कोरोना वाली जो प्रॉब्लम है और ठंडे में ये और ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती है। तो अब ठंड के मौसम आ रही है, इसलिए मैं दिखा रही हूँ कि ये काढ़ा ठंड में आप डेली, कम से कम बच्चों को और खुद भी डेली 1 कप सुबह पी लिए तो आपको सारे दिन तरोताज़ा तो बनी ही रहेगी, इम्यून भी डेवलप होगी और कोई भी बीमारी जो होती है, कोई भी इन्फेक्शन आपके ऊपर जल्दी हावी नहीं होगी। तो इसे ढककर लो फ्लेम में, बिल्कुल लो फ्लेम में थोड़ी देर बॉईल होते रहने दूंगी। और जब तक मैं बॉईल करूंगी जब तक ये आधी हो जाए, आधी से मतलब थोड़ी सी ज़्यादा हो। मैं फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, अब हमारी आरोग्य काढ़ा बिल्कुल रेडी है पीने के लिए। इसकी आधी से आधी पानी सूख गई है। अब ये जितनी भी मैंने डाली थी उसकी आधी रह गई है। तो अब मैं इसकी
लो फ्लेम बंद कर दूँगी, बंद कर दिया। ये आरोग्य काढ़ा इसलिए से कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत सारे रोगों का उपचार इस काढ़े से हो जाता है। अभी तो मान लो कि ठंडी कम है, स्टार्ट हुई है, लेकिन जब ठंडी ज़्यादा हो जाएगी, सर्दी ज़्यादा पड़ने लगेगी, तो आप दिन में 2 बार फैमिली को भी पिलाएं और ख़ुद भी पिएं, तो इससे ठंड भी कम लगेगी, ठंड की असर भी कम होएगी और बाकी जो रोग होते हैं, बीमारियां होती है, उससे भी निजात मिलेगी। तो हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने आरोग्य काढ़ा का इस्तेमाल करने के लिए विशेष रूप से कहा है, तो ये है हमारी आरोग्य काढ़ा। तो आप इसकी इस्तेमाल कीजिए और स्वस्थ बने रहिए। और फ्रेंड, आपको अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप अपने रिश्तेदारों में और फ्रेंड्स में इस जानकारी को शेयर कीजिए ताकि वो भी हमारे इस चीज़ की लाभ उठा सके। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। ये आपकी काढ़ा रेडी है, आप सुबह शाम इस काढ़े को पीजिए और स्वस्थ बने रहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।